A very warm welcome to my channel. Today, in this video of mine, I'm going to explain the Married Women Property Act and how this act is associated with insurance policy. सबसे पहला क्वेश्चन जो आता है वो ये आता है कि इंश्योरेंस पॉलिसी एक पर्सन क्यों लेता है, क्यों परचेज करता है। तो इसका आंसर यही है, क्योंकि वो अपने लव वंस को सिक्योर करना चाहता है, उनके लॉसेस को इंडेमनीफाई करना चाहता है, और नियर फ्यूचर उस पैसे को एज इन्वेस्टमेंट यूज कर सकता है। दैट इज वाई अ पर्सन बाय इंश्योरेंस पॉलिसी। सो फ्रेंड्स, नाउ आई विल टेल यू कि जब आप अपने इंश्योरेंस पॉलिसी का क्लेम क्लेम करने जाते हो, इंश्योरेंस पॉलिसी के अमाउंट को, तो क्या क्या चैलेंजेस आपको फेस करने पड़ते हैं। कई बार कन्फ्लिक्टिंग क्लेम आ जाते हैं, क्या आप भी कह रहे हो कि दिस पॉलिसी इज बीइंग टेकन बाय मी, सो दिस अमाउंट शुड बी गिवन टू माय टू यू, एंड देन योर बिजनेस और क्रेडिटर। It means your business creditors, it means some person from you have taken debt. They will come and say that this person has taken debt from me. So this amount of insurance policy should be given to me. Moreover, your family members will say that we are the family member of you, so this amount of insurance claim should be given to us. And might possible that you have taken any loan against an insurance policy, and for the recovery of that loan, that bank will claim that this amount of insurance policy should be surrendered in the name of the particular bank from which you have taken loan. So these all are the conflicting claim that may arise when you went to claim your insurance amount. Married Women Property Act 1874 एक्चुअली में क्या होता है ये मैं आपको अब बताती हूँ। इस ये एक वुमेन ओरिएंटेड लेजिस्लेशन है, जिसके अंदर क्या होता है कि वुमेन की जितनी भी जो भी प्रॉपर्टी है, जो इस एक्ट के अंदर ली गई है, जो भी अर्निंग किया गया है, कोई इन्वेस्टमेंट की गई है, कोई सेविंग की गई है, वो उन सब चीज़ों पे, उस प्रॉपर्टी पे, उन वेजेस पे, उन अर्निंग पे, इन्वेस्टमेंट पे, सेविंग्स पे, सब पर एब्सोल्यूट राइट किसका होगा? विमेन का। सो दिस इज अ विमेन ओरिएंटेड लेजिस्लेशन। And in fact, her husband cannot claim any interest in that property if that property or that investment or that saving or that earning is being taken in the name of women. And under the act and under the provision of the act, then the women had the sole ownership of that property, wages, earning or investment. Nobody else can claim or upon it. Now question arises ki here how this act is associated with insurance. So this if a person purchase any insurance policy under the Married Women's Property Act 1874, then the insurance amount or any benefit out of the insurance will be wholly and solely awarded to the women and the children of that person. This is how the act is associated with insurance. Any other person can have any claim with insurance purchased under the Married Women's Property Act 1874. And moreover, the policy that is purchased under the Married Women's Property Act 1874 are irrevocable policy. Irrevocable policy का मतलब है कि इस policy को अब एक person ने अपनी wife के name पर खरीदा है under the Married Women's Property Act, then the person cannot end that property until and unless the wife will sign it.
कहने का मतलब ऐसा है कि कोई पर्सन जब तक इस पॉलिसी को वाइंड अप नहीं कर सकता, जब तक कि उसकी वाइफ उस पर सिग्नेचर ना कर दे, और जो भी अमाउंट होगा इस पॉलिसी का वो सिर्फ और सिर्फ उस पर्सन की वाइफ को ही मिलेगा, किसी और को नहीं मिलेगा। अगर ये पॉलिसी खरीदी गई है मैरिड वुमेन प्रॉपर्टी एक्ट 1874 के अंडर। सो नाउ आई टेल यू कि इस पॉलिसी को या किसी भी चीज को पॉलिसी को परचेज अगर हम मैरिड वुमेन्स प्रॉपर्टी एक्ट के अंदर परचेज करते हैं तो उसके क्या क्या और बेनिफिट हो सकते हैं। पहला बेनिफिट, अ पॉलिसी अंडर द मैरिड वुमेन प्रॉपर्टी एक्ट कैन नॉट बी अटैच बाय कोर्ट फॉर द रीपेमेंट ऑफ डेट। इसका मतलब ये होता है कि इन केस आपका कोई कोर्ट में कोई केस चल रहा है और उसमें आप कोर्ट ने आपके अगेंस्ट ऑर्डर दे दिया कि आपकी प्रॉपर्टी अटैच की जाएगी फॉर द रिकवरी ऑफ सो एंड सो अमाउंट। सो उसमें उस प्रॉपर्टी के अंदर चाहे आपका कुछ भी अटैच हो जाए, आपकी कोई भी प्रॉपर्टी अटैच हो जाए, बट जो भी प्रॉपर्टी आपने मैरिड वेमेंस प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर लिया है वो अटैच नहीं होगी, क्योंकि अकॉर्डिंग टू एक्ट दैट प्रॉपर्टी बिलोंग्स होली एंड सोली टू योर वाइफ एंड नोबडी एल्स। इनफैक्ट यू डोंट हैव एनी राइट ऑन दैट प्रॉपर्टी, सो इट वोंट बी अटैच इन एनी ऑफ द कोर्ट केस ऑफ योर्स। सेकेंड पॉइंट, After taking of the policy, even after divorce, she will continue to be the beneficiary. अगर आपकी वाइफ ने ये पॉलिसी मैरिड वुमेन प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर ली है, तो अगर आपका डाइवोर्स भी हो गया आपकी वाइफ के साथ, तब भी वो प्रॉपर्टी की बेनिफिशियरी रहेगी, या उस पॉलिसी की बेनिफिशियरी तब भी आपकी वाइफ ही रहेगी। यू कैन नॉट टेक लोन अंडर द पॉलिसी। और आप अगर आपने कोई इंश्योरेंस पॉलिसी मैरिड वुमेन प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर लिया है तो उसके अगेंस्ट आपको कोई लोन नहीं मिलेगा। उसके बाद अगर आपने सरेंडर कर दिया है इस पॉलिसी को, तो इस पॉलिसी ये पॉलिसी जब ही सरेंडर होगी जब आपकी वाइफ उसको पर सिग्नेचर कर देगी, और जो उससे प्रोसीड्स आएगी, पैसा आएगा, दैट विल बी पेड टू योर वाइफ ओनली, नॉट टू यू। तो अब क्वेश्चन राइज होता है कि आप इस प्रॉपर्टी किसी भी इंश्योरेंस पॉलिसी को या प्रॉपर्टी को आप कैसे मैरिड वेमेन प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर परचेज किया जाए। तो अगर आप पॉलिसी परचेज करने जा रहे हो तो वहां पर प्रपोजल फॉर्म के अंदर ही एक कॉलम होता है जहां पर आपको मेंशन करना होता है दैट यू विल गोइंग टू परचेज दिस पॉलिसी अंडर द मैरिड वेमेन प्रोटेक्शन एक्ट। एंड इस ऑप्शन को आप जब ही एक्सरसाइज करोगे जब आपने पॉलिसी खरीद ली है, और खरीद ली है ना कि आप जब पॉलिसी खरीद चुके हो उसके बाद, मींस कि एट द टाइम ऑफ द पॉलिसी ओनली यू हैव टू एक्सरसाइज दैट ऑप्शन, नॉट लेटर। ओके, थैंक यू सो मच पीपल, एंड इफ यू लाइक द वीडियो देन डू सब्सक्राइब टू सोनी कांगड़ा क्लासेस एंड हिट द बेल आइकन सो दैट यू गेट द अपडेट अबाउट द वीडियो आई अपलोड। थैंक यू सो मच एंड हैव अ ग्रेट डे अहेड।